हेलो गाइस, एक गोदरेज का सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन चेक करने आए हैं जिसमें ड्रेनिंग इशू है। तो हम सबसे पहले नीचे का पैनल खोलेंगे जो बैक साइड में है और इसमें 4 नट होते हैं, 3 से 4 नट। वो चारों नटों को रिमूव करेंगे। फिर ड्रेन कर्क को खोलेंगे, इसमें 4 लॉक होते हैं, वो चारों लॉक को छुड़ाएंगे। फिर रबर को हटाएंगे। फिर चेक करेंगे इसके अंदर में कुछ फंसा तो नहीं है, जैसे कॉइन हो गया, कोई बटन हो गया, धागा हो गया, पिन हो गया। देखते हैं इसमें क्या निकलता है। तो गाइस इसमें देखिए पिन निकला है। अब इसको अच्छा से क्लीन करेंगे और ऊपर का पल्सेटर को भी साफ़ करके इसको अच्छा से लगाना है। तो हम साफ़ कर दिए, अब इसको लगा भी दिए और नीचे का भी अब साफ़ करके हमको लगा रहे हैं। तो इसको भी लगाने में सावधानी रखना है, क्योंकि अगर ये चारों लॉक नहीं बैठेगा तो आपका पानी यहाँ से लीक करते रहेगा। तो इसको अच्छा से बैठाना है। जैसे देखिए चारों लॉक को हम कैसे बैठा रहे हैं, तो इस तरह से आपको भी बैठाना है अच्छा से। फिर पानी डाल के चेक करना है। जैसे हम पानी डाल दिए और देखिए ड्रेन मेरा देख रहे हैं, तो ड्रेन भी मेरा अब अच्छा से होने लगा है। तो अब मशीन को ऑन करते हैं, लाइन देकर भी चेक करते हैं इसको। तो मेरा दोनों ड्रम घूम रहा है अच्छा। तो ये मेरा हो चुका है। अब नीचे में देख लेते हैं कहीं लूज तो नहीं है। तो सब अच्छा है। अब पीछे का पैनल को बैठाना है, बैठा के इसका नट कस दिए।